बेबी तू तो कैमरा तोड़ रही है यार, इतनी हॉट लग रही है। और तू क्या बेबी व्लॉग करके दिल तोड़ रहा है। दोनों डेंजरस। बेबी जब तू पास होती है ना, गियर खुद ही टाइट हो जाता है। तो फिर क्लच संभल के चलाना बेबी, कहीं स्लाइड ना हो जाए। गियर बदलते हुए मूड। गियर भी मूड भी दोनों तुम्हारे सिग्नल पे। बेबी आंखों से मत देख ऐसे, ब्रेक मारना मुश्किल हो रहा है। तो सीधा दिल पे ले जाना बेबी, वहाँ स्पीड लिमिट नहीं है। बेबी बेबी तुझे लगता है तू मुझे हैंडल कर सकता है? मैं तो वो मंकी हूँ जो फुल स्पीड पे भी कंट्रोल नहीं छोड़ता।